एक भाई ने सवाल पूछा है यूरिक एसिड मेरे मोहतरम भाइयों अगर किसी को यूरिक एसिड है खाना खाने से आधा घंटा पहले पानी पियो और उस पानी में एक बड़ा चम्मच एप्पल सीडर वेनेगर ये जो सेब का सिरका है मेरे मोहतरम भाइयों ये पानी में डाल के सुबह भी दोपहर भी शाम भी सात दिन से ज़्यादा नहीं लेंगे सात दिन में यूरिक एसिड बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है भाइयो अल्लाह आपको ज़्यादा सवाल तो मुकने ही नहीं है डॉक्टर साहब चावल के बारे में बताएं कि ज़्यादा खाने से जोड़ों का दर्द और बलगम ज़्यादा होती है जी मेरे मोहतरम भाइयों कोई भी चीज़ जब हद से ज़्यादा होती है तो वो प्रॉब्लम करती है ठीक है एक बात याद रखो आपके जिसम को बल्कि हकीम लुकमान एक बात कहा करते थे जो चीज़ जितनी पैदा होती है उसको उस तनासब से खाओ पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा पैदा होते हैं सबसे ज़्यादा फल और सब्जियां सत्तर फ़ीसद खाओ फल और सब्जियां बीस फ़ीसद आपको चाहिए थी अजनास जिसमें चावल थे जिसमें गंदम थी जिसमें आपका बाजरा था जवार थी मकई थी जौ थे आपकी दालें थी चने थे आपके सारे मसाला जात थे ये बीस फीसद चाहिए तो सबसे ज़्यादा क्या चाहिए फल और सब्जियाँ और दूसरे नंबर पे क्या चाहिए अजनास तीसरे नंबर पे दस फीसद आपको चाहिए थी एनिमल प्रोडक्ट जिसमें दूध था दही था लस्सी थी मक्खन था घी था पनीर था मटन था बीफ था चिकन था अंडे थे आपके सारे के सारे दोस्त से बनी हुई बेकरी के आइटम और सारी की सारी आपकी मिठाइयाँ ये चाहिए थी दस फीसद बताओ खाते कितना हो जो एनिमल है वो सत्तर फीसद खाते और जो फल और सब्ज़ियाँ हैं तो मेरे मोहतरम भाइयों जो चीज अल्लाह ने जिस तनासब से पैदा की हमें उसी तनासब से उसको खानी चाहिए सुबह ना कल हमदी का